अक्सर आपने नोटिस किया होगा, जब हम किसी को उबासी लेते हुए देखते हैं तो उसे देखने पर हमें ऑटोमेटिक ही उबासी आने लगती है। ऐसा हर वक्त तो नहीं, लेकिन बहुत बारी होता है। क्या आपने कभी जानने की कोशिश की है कि आखिर इसके पीछे क्या वजह है? दरअसल जब हम किसी को यॉर्निंग करते हुए देखते हैं तो हमारा मिरर न्यूरॉन सिस्टम एक्टिव हो जाता है, जो हमें किसी को उबासी लेते हुए नकल करने के लिए पुश करता है। इसी वजह से जब हम किसी को उबासी लेते हुए देखते हैं तो हमें ऑटोमेटिक ही उबासी आने लगती है।